हाय गाइज, जिन कैंडिडेटों का एचसीएम का एग्जाम टाइपिंग हो चुका है उनके लिए तो सॉरी, मैं वीडियो लेट बनाया। और जिन कार्मिकों का कल से और आगे से जो टाइपिंग के लिए बचे हुए हैं उन कार्मिकों के लिए बता दे रहा हूँ कि कैसे टाइपिंग करना है, कैसे हड़बड़ाहट नहीं करनी है। पहले मैं बताऊंगा कैसे। दो टाइप के टाइपिस्ट होते हैं, दो टाइप के बंदे रहेंगे वहां पर टाइपिंग करने वाले। तो आपको एक टाइप का बनना है, दो टाइप का नहीं बनना है। पहले बताता हूँ वो कंफ्यूज वाले बंदे कैसे रहेंगे। तो जैसे ही आपको इंटर करवा देंगे तो आप जैसे गेट में एंटर करेंगे तो आपको ऐसे टेबल चेयर वगैरह लगी रहेंगी, आपको नंबर वाइज बैठा दिया जाएगा। जैसे आप बैठेंगे तो जैसे मान लो फर्स्ट टाइप का बंदा आ रहा हूँ, जो मेरा वीडियो पूरा देखना तभी आपको समझ में आएगा, कहीं स्किप मत करना। स्किप करोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो फर्स्ट हड़बड़ाहट वाला बंदा आएगा तो क्या करेगा, सीधा आएगा वहां से नंबर बोलते मेरा नंबर आ गया, दौड़ते आएगा और फिर ऐसे बैठ जाएगा। बैठते ही क्या करेगा, ये चल रहा है कि नहीं चल रहा है कुछ नहीं देखेगा। और यहाँ पर एक बात और, उसको ये भी नहीं पता रहेगा कि मेरा बस, वो तो ये देखता रहेगा ये क्या है क्या है क्या है, लेकिन देखेगा नहीं क्योंकि वो हड़बड़ाहट हो गया, वो कंपन कर रहा है, उसका बॉडी ऐसे कंपन करता रहेगा तो इसलिए वो देख नहीं पाएगा। और सीधा क्या करेगा, जैसे उसको स्टार्ट बोलेंगे वो नंबर इधर टाइप करना पड़ता है। जैसे देखो, जैसे मैं दिखा दे रहा हूँ तो कंप्यूटर पे आके क्या करना पड़ता है, यहाँ आके उसको नंबर, रो नंबर, नेम, डेट, यूनिट और स्टार्ट बटन क्लिक करना होता है। उस टाइम क्या होता है, पहले आपको ये चेक करना है कि मेरा कीबोर्ड काम कर रहा है नहीं कर रहा है, मेरा कंप्यूटर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, माउस काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, कि ये पेपर सही है कि नहीं है, इसमें कहीं वर्ड कटे हुए तो नहीं है, इसमें 350 वर्ड है कि नहीं है, ये सब चेक करना होता है। लेकिन जो हड़बड़ाहट वाला बंदा रहेगा क्या करेगा, सीधा आएगा, बैठ जाएगा और वेट करता रहेगा कब स्टार्ट के लिए बोलेगा। और जैसे ही वो स्टार्ट के लिए बोलेगा और यहाँ स्टार्ट बटन क्लिक करना होता है, स्टार्ट बटन क्लिक करते आपका टाइम स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद वो रुकेगा नहीं क्योंकि सॉफ्टवेयर है वो तो 10 मिनट अपना काउंट करता रहेगा। और जो हड़बड़ाहट करता रहेगा वो बंदा क्या करेगा, वो कीबोर्ड पे मारने लग जाएगा। जैसे ही स्टार्ट करके करेगा, स्टार्ट करते ही कीबोर्ड पे कैसे मारेगा, ये भी नहीं देखेगा कि कैप्स लॉक ऑन है कि ऑफ है, कुछ नहीं पता है उसको। सीधा आएगा, मारने लग जाएगा। ये वर्ड गलत हो गया, आगे बढ़ेगा, फिर वर्ड गलत हो गया, वो ये हो गया दो, ये देखो देखो, फिर और करेगा। ओहो मेरे तो पूरे गलत होते जा रहे हैं। फिर नीचे वाली लाइन में आ जाएगा इंटर मार के, और फिर कीबोर्ड का इतना जोर से मारता रहेगा, कीबोर्ड का इतना जोर से साउंड आएगा जैसे पता नहीं कितना कबूतर जैसे उड़ा देगा, इतना फास्ट करेगा वो। और दूसरे को, बगल वाले को ऐसे लगेगा कितना फास्ट कर रहा है तो पास हो जाएगा, और बगल वाले को ऐसे लगेगा कि पता नहीं कितने फास्ट टाइपिंग कर रहा है तो पास हो ही जाएगा। और इतनी जोर जोर से मारेगा, दूसरा डिस्टर्ब, पूरा रूम डिस्टर्ब रहेगा और वो आखिर में कुछ रिजल्ट नहीं निकलता, उसका जीरो आता है। सोचेगा मेरा एक्यूरेसी नहीं आ रहा है, एक्यूरेसी आएगा। और इतना जोर जोर से कंप्यूटर मारता रहेगा, कीबोर्ड को तोड़ता रहेगा और ध्यान नहीं देगा, बस चारों तरफ ऐसे लगेगा, ऊपर देखेगा नहीं कंप्यूटर में क्या हो रहा है क्या नहीं होता, क्योंकि उसको कंफर्ट रहेगा। और जब लास्ट में देखेगा वो ये भी मिस्टेक है, वो भी मिस्टेक है, पूरा जीरो। तो इसीलिए बोल रहा हूँ शांति से करना है। पहले आना है रिलैक्स से, रिलैक्स आके बैठना है, रिलैक्स आके बैठ के फिर आप शांति से अपना, सबसे पहले क्या देखना है आपको, कीबोर्ड, वर्ड का फाइल ओपन कर लेना है। उसमें वो सॉफ्टवेयर सामने रहता है, उसको ओपन मत करना है, वो क्लोज रहता है। तो अपना पहले ये चेक करना कीबोर्ड का काम कर रहा है नहीं। पहले A B C D E F G H I J K L M N N O P Q R S T U V W X Y Z। फिर ये ऊपर वाला न्यूमेरिकल की 1 2 3 4 5 6 7 9 और 0 1 0। एंटर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, शिफ्ट के साथ दबा के देखो, A B C D शिफ्ट के साथ ऐसे किए, शिफ्ट के साथ करके देखे, फिर दूसरे वाले शिफ्ट के साथ करके देखे, कैप्स का यूज करके देखो कैप्स काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, टैब काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये देखो। ये चेक करने के बाद
इस फाइल को बाहर निकल जाओ। फिर आपको बोलेंगे अपना रोल नंबर भर लो। तो न रोल नंबर भरने से पहले एक बार सरसरी नज़र से पेपर वहीं रखा रहता है ऐसे उल्टा करके, तो इस पेपर को देख लेना आपको पहले ओपन करके, ये वहीं रहता है तो आप आराम से देख सकते हो इसको। तो इसमें देखना कितने वर्ड हैं, ये पूरा छपा हुआ कि नहीं छपा हुआ, कहीं से वर्ड कटा हुआ तो नहीं है। यहाँ तक देखो, जैसे इसमें 350 वर्ड यहाँ पर हैं फिनिश हो रहे हैं, तो हमें ये टारगेट रखना है कि 350 तक हम कंटिन्यू पहुँच जाएं 10 मिनट में। 350 वर्ड तक हम पहुँच जाएं, तो इस हिसाब से हमें टाइपिंग करना है। हमें ये नहीं देखना कि यहाँ तक पहुँचना है, यहाँ पहुँचने तक हमें ज़रूरत नहीं है, हमें केवल 350 तक पहुँचना है बिना मिस्टेक के बस। और ये पेपर तो ऐसे रहेगा क्योंकि वो तो एक्स्ट्रा देना पड़ता है। अब कई कई बंदे क्या होते हैं हड़बड़ाहट वाले, जो मैं बता रहा था, वो इधर से टाइप करना शुरू करेंगे, इधर तक टाइप कर देंगे, फिर से इधर लग जाएंगे, फिर इधर तक लग जाएंगे, क्या फ़ायदा उससे। तो आपको कुछ नहीं करना है, मात्र यहीं तक आपको पहुंचना है 350 वर्ड तक। और अगर आपके पास थोड़ा सा टाइम रहे तो आप 1-2 लाइन और टाइप कर सकते हैं, ताकि कोई बाई चांस कोई मिस्टेक हुआ तो कर सको। तो करना क्या है, आपको थोड़ा फिर ये भी देख लेना है कि कितने वर्ड ये भी है अलग से। देखो इसमें 1973 दे रखा है, फिर दे रखा है, फिर ऊपर वाला ये कोमा दे रखा है, ये नीचे वाला कोमा दे रखा है। तो इससे टेंशन नहीं लेना है कि हड़बड़ाहट ओ कितना आ गया, इतना कंपन शुरू मत कर देना, क्योंकि कंपन करने से न तो टेस्ट पास होता है और न बंदा पास होता है, और फालतू का टाइम और ख़राब होता है। इसलिए टेंशन नहीं लेना है। अब है तो है, क्या कर सकते हो आप, उसको चेंज तो कर नहीं सकते। तो कुछ नहीं करना, शांति से 2 सेकंड के लिए सोचना, उसके बाद करना है। तो आपको क्या बोलेंगे कि अपना रोल नंबर भर लो। आप उधर सॉफ्टवेयर ओपन करोगे, सॉफ्टवेयर ओपन करते ही आपको यहाँ अपना जो रोल नंबर है वो रोल नंबर भरना है। रोल नंबर यहाँ पर आपको रोल नंबर भरना पड़ेगा। रोल नंबर भर के आपका नाम भरना पड़ेगा, नाम भर के फिर डेट और कौन सी यूनिट से हैं यह आपको भरना पड़ेगा। फिर उसके नीचे स्टार्ट का बटन होता है, आपको स्टार्ट तब उसी टाइम नहीं कर देना है। वो बोलेंगे कि आपको स्टार्ट कर दो, उस टाइम स्टार्ट करना है, लेकिन उसी टाइम नहीं करना, थोड़ा रुक के करना है। जैसे स्टार्ट बोलते हैं तो बंदे लग जाते हैं धड़ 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 करने में, तो उससे पास नहीं होता है, धड़ धड़ करने से कुछ नहीं होगा। तो यहाँ पर जब वो बोल देता है स्टार्ट, तो उसके बाद देखना है 2-4 तरफ कि देखो कितने स्पीड से टाइपिंग चल रही है, धड़ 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 चलते रहेगा। आपको क्या करना है, शांति से इसको लेना है और अपने बगल में रखना है, और अपना चेयर चेक करना है कि आप सुटेबल बैठे हो कि नहीं बैठे हो अपनी चेयर पे। चाहे आपको अगर लगे कि चेयर ऊपर जा रहा है तो नीचे करवा लो, एक चेयर रखवा लो, अगर नीचे है तो थोड़ा ऊपर करवा लो, दूसरा चेयर रखवा लो। तो आपका सीटिंग पोजीशन अच्छा होना चाहिए, कीबोर्ड पे अच्छे से हाथ जम सके। फिर आपको क्या करना है, ये आराम से पढ़ लिए। अब वो स्टार्ट बोल दिए, कोई नहीं, करने दो, जो कर रहा है वो उनको करने दो। फिर आपको क्या करना है, ये स्टार्ट बटन क्लिक करना है। स्टार्ट बटन क्लिक कर दिया। स्टार्ट बटन क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर तो आपके पास पेपर रहेगा ही। जैसे आप स्टार्ट बटन क्लिक कर दिए तो आपको कुछ नहीं करना है, थोड़ा 10 सेकंड के लिए धीरे धीरे टाइप करना है, IN। अब देखो इसमें IN लिखा हुआ है, IN, इस हिसाब से मैं टाइपिंग कर रहा हूं धीरे धीरे। IN 1973, फिर कोमा है, फिर WHENTHE, फिर ऊपर का कोमा है, फिर प्रोजेक्ट। और उसमें ये नहीं देखना है आप उसमें इरेज, अगर कोई वर्ड मिस्टेक है तो मिस्टेक ही रहने देना है। आप ये मत सोचना है कि मैं इसको सही कर दूं, क्योंकि इसमें तो मीनिंग गलत दे दिया, मुझे तो सही मीनिंग लिखना है। तो सही लिखने के चक्कर में आप मत पड़ जाना कि सही करने में इसमें गलत दिया तो मैं सही लिखूं, नहीं। जो पेपर में जो मीनिंग दिया है, अगर मान लो उसमें राम अवतार की जगह श्यामलाल लिखा है, श्यामलाल की जगह मोदी लिखा है, मोदी की जगह कुछ भी लिखा हो, लेकिन जो पेपर में लिखा है आपको वही करना है। एप्पल का मीनिंग उल्टा डबल एप्पल लिखा है तो डबल एप्पल ही करना है, नहीं कि एप्पल करना है। आपको जो दिया है कॉमा दिया है तो कॉमा ही लिखना है। आप ये सोचो कि नहीं है यहाँ पर कॉमा गलत लग गया है, नहीं, वो आपको चेक करना है।
चेक करने के लिए दिया है कि कहीं ये बंदा दूसरे से भटक तो नहीं रहा। और ये भी चेक करना कभी टाइप करते करते क्या होता है कि एक सेम वर्ड ऊपर वाली लाइन में रहता है, वही वर्ड नीचे वाली लाइन में आ जाता है, तो ऊपर टाइप करते करते नीचे आ जाता है। तो उससे भी टाइपिंग एक बार अगर गलत कर दिए तो पूरा गलत हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, धीरे धीरे ऐसे टाइपिंग करते हुए जाना है, धीरे धीरे फर्स्ट फर्स्ट 1 लाइन तक धीरे धीरे टाइपिंग, जैसे जैसे मैं धीरे धीरे कर रहा हूँ। प्रोजेक्ट PIGER, फिर ऊपर वाला कोमा, फिर वाज, फिर LUNCHED, फिर THE, फिर ऑटोमेटिक आपकी स्पीड बनती जाएगी। कंट्रीज, टाइगर, ऐसे धीरे धीरे करोगे, फिर आप थोड़ा सा अपने आप ही आपकी स्पीड बनती नजर आएगी, देखना आपको। फिर इतनी देर में क्या होता है, आपको जो कंपन होता है वो कंट्रोल हो जाता है। और अगर कोई मिस्टेक गलती हो भी जाती है कोई किसी वर्ड पे, जैसे मान लो मैं टाइप कर रहा हूँ ईयर करना है मुझे, ईयर, और यहाँ पर मैं एक ही जगह नहीं लग के और कुछ हो गया, आई आ गया, तो आपको इसको छोड़ देना है, नेक्स्ट वर्ड पे चले जाना है। अगर इसी वर्ड को लगे रहोगे तो नहीं तो ये सही होगा और नहीं ही आपसे ये टाइप सही टाइप हो पाएगा और ये डबल मिस्टेक करेगा। तो इस वर्ड को छोड़ देना है, नेक्स्ट पे चले जाना है। डाउन द लाइन देयर आर, देखो अपने आप स्पीड बन जाती है। देखो अब मैंने इतना टाइप कर लिया, इसके बाद मेरी अपने आप स्पीड बन गई। टाइगर्स एन एवरेज एनुअल, इसमें आपको इरेज नहीं, वो बैक स्पेस नहीं रहेगा, आप बैक स्पेस यूज कर लोगे, बैक स्पेस का कोई काम नहीं रहेगा उसमें। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि कहाँ कहाँ कौन से की के साथ शिफ्ट दबाने से कौन सा बड़ा ये जो अलग अलग नंबर होते हैं वो आते हैं। कॉमा हो गया, फुल स्टॉप हो गया, कौन से आता है वो आपको याद होना चाहिए। अगर इस स्पीड से चलोगे तो आप आराम से 10 मिनट में 350 वर्ड पूरे टाइप कर सकते हो। बस हमें क्या करना है, 350 वर्ड तो टाइप करना है। और अब अगर आपके पास टाइम रहता है तो आप 2 मिनट, एक आधा मिनट और टाइम रहता है तो आप 1-2 लाइन और टाइप कर सकते हैं। अगर आप 350 पे पहुंच गए और बिना मिस्टेक के, और अगर बाद में आप टाइप करने लग गए तो आपका पूरा जो कराया है ना 10 मिनट में, वो पूरा पानी फिर जाएगा। तो इसीलिए आपको ध्यान से करना है। न्यूमेरिकल ज़्यादा नहीं होते हैं, कुछ कुछ न्यूमेरिकल होते हैं। और जहाँ कैप्स दिया है, जैसे इंडिया के बाद का ये है एंटर, तो आपको एंटर मारना है। और इसमें सबसे अच्छी बात है कि इसमें आपको ये नहीं करना है कि सेट करना है लाइनों को, नहीं, वो जो सॉफ्टवेयर में चलता है वो चलता ही रहेगा कंटिन्यू, आपको कुछ भी इसमें चेंज करने की जरूरत नहीं है। मैंने SSB का भी दिया है, CISF का भी दिया है, BSF का भी दिया है टेस्ट। उसमें क्या होता है, इनको मार्जिन सेट करना पड़ता है हमें पूरे पेपर का। अगर आपका मार्जिन सेट नहीं हुआ तो आप फेल हो जाते हैं उसमें। यही है, ये नंबर आपको इधर साइड में नंबर दिखेंगे और ये हर लाइन का नंबर दिया हुआ होगा। और ये लास्ट में आपको 350 जैसी हो जाएगा। उसके बाद आप थोड़ा सा रिलैक्स करके 1-2 लाइन और टाइप कर सकते हैं, लेकिन मिस्टेक नहीं करना है। अगर आप विदाउट मिस्टेक के 350 ले जाते हैं, और आपको पता चल जाता है कहाँ मिस्टेक हुई है, क्योंकि जो टाइप करता है उसको पता चल जाता है मेरी मिस्टेक यहाँ पर हुई है, तो उसको ये भी पता चल जाएगा मेरी कितनी मिस्टेक है, ज़्यादा है कि कम है। तो यही मैं बताना चाह रहा था। इस वीडियो को ज़रूर एक बार देखें और अपना ये जो कंट्रोल है टाइप करने से पहले टेंशन वाला, उसको छोड़ दें। आपको एक्यूरेसी पे ध्यान नहीं देना है कि काफ़ी बंदों का मेरे पास फ़ोन आ रहा है, मेरे दोस्तों का, वो लोग बोल रहे हैं सर एक्यूरेसी निकालना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा। आप एक्यूरेसी को छोड़ो, आपको इतना टाइप ये सोचना है कि मुझे मिस्टेक नहीं करना है, बस। एक्यूरेसी गई भाड़ में, आप ये सोचो कि मुझे टाइप करना है और बिना मिस्टेक के करना है, बस। और बिना मिस्टेक के आप फर्स्ट में अगर 25 की स्पीड भी लेके चलोगे बिना मिस्टेक के, तो आप आराम से उसमें 35 की स्पीड आ जाती है, क्योंकि ऑटोमेटिकली उसमें स्पीड बढ़ जाती है आदमी की। और वो टेंशन के मारे बढ़े हो चाहे कैसे ही बढ़े, लेकिन इसमें स्पीड बढ़ जाती है और 350 क्लियर कर लेता है। तो होप, मैं आशा करता हूँ कि आप लोग सभी पास हों और ये वीडियो देखने के बाद एक मोटिवेट हो जाओगे आप लोग। तो प्लीज़
ऑल द बेस्ट सभी को। और दूसरा लिस्ट भी आ चुका है, उन दोस्तों को भी शेयर करना ताकि वो भी अच्छे से समझ सकें कि टाइपिंग करने से पहले इतना कंपन ना करें। तो दूसरे लिस्ट में जिसका नंबर है तो वो अपना शेयर की कर दीजिएगा ताकि वो देख सकें और टाइपिंग का स्पीड अपने हिसाब से बना सकें। ओके, बाय गाइज। अगर मेरे इस वीडियो से किसी को फायदा हुआ हो, कोई टाइपिंग में पास हुआ, तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा ताकि मुझे मोटिवेट मिले और नेक्स्ट टाइम मैं अच्छे से और अच्छा वीडियो बना सकूं। और लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर कुछ पूछना, अगर और किसी की क्यूरी हो, किसी भी बात को टेंशन से पहले या कुछ क्या करना जानना चाहिए, आपको क्या जानना चाहते हो, कुछ पूछना चाहते हो तो मुझे कमेंट कर दीजिएगा। अगर वीडियो चाहिए तो वीडियो, नहीं मैं कमेंट में भी रिप्लाई कर दूंगा। ओके गाइज, बेस्ट ऑफ लक, थैंक यू।